मार दे तुम्हें मुझे। हाँ क्या लंगड़ा तो चल रहे। अबे जब मुझे उन्होंने इतना मारा तो मैंने कितना मारा होगा। 100 बीघे जमीन और एक राइफल मेरी खुद की। चला है बे, तू तो नहीं करते एक लड़का, कहाँ तो दो थे भाई एक ही था वहाँ पे। तो गौरव को बजा दे गौरव भाई। अब मैं उन्हें बताऊंगा मैं कौन हूँ। 100 बीघे जमीन और एक राइफल मेरी खुद की। टांगों टूटी बड़ी। हाँ भाई, मेरा किसी के साथ झगड़ा हो गया, तुम आना पड़ेगा जरूर। मिनट रुक, मैं अभी आ रहा 10 मिनट में। अब 16 साल का था खलनायक देख ली रऊ से दिन गाड़ी में बत्ती और टेक ली। संजीदा दी मुझे मैं। अरे फंस गया 2 साल टांग्या तेरे यार ने, फंस गया 2 साल टांग्या तेरे यार ने। अरे जित वीर भाई तुम कहाँ थे? 2 बीघे जमीन राइफल तेरी खुद की, बता किसने मारा हम देखेंगे। चलो जब 16 साल का था खलनायक देख ली रऊ से दिन गाड़ी में बत्ती और टेक ली। संजीदा दी मुझे मैं। अरे फंस गया 2 साल टांग्या तेरे यार ने, फंस गया 2 साल टांग्या तेरे यार ने। अरे जित वीर सवार पर कर सा बुरा मेरा दिल लुट के न ले गया तेरा ठो। क्या कर रहा है? अरे यार लॉकडाउन में शराब तो मिल नहीं, हम तो सोचा भांग तार का पीने में नशा कर ले में। नशे की पड़ी रहा है तू बता भाई और क्या कर रहा है? यार क्या बता मैं यार, एक चेड़ू की जो है मैं चुरा के ले गया यार कोई। लॉकडाउन चल जा ना यार, मिलता है ना यार भैंसी के यार। कल लोगों को झगड़ा हो गया हमारा, बलून डिलवा कर रखा यार भाई। चलो भाग को छोड़ दे। अरे फंस गया 2 साल टांग्या तेरे यार ने, फंस गया 2 साल टांग्या तेरे यार ने। सवार पर कर सा असले न रखस लग दुनिया उस असले का। भाई वो इधर से आते हैं, इधर से उनका टाइम टेबल है तो। और 5 मिनट में वो इधर से आने वाले होंगे। अब देख रहा हूँ ना जब आएंगे उन्हें यो बताना है 100 बीघे जमीन और एक राइफल मेरी खुद की। भाई देखो वो आ गई, जब यहाँ आ जाएंगे जब भी देखना उन्हें। आ जान दे तो फिर। भाई यही था जिसने मुझे कल मारा था। अब तेरी औकात कैसे हुई मेरे भाई को मारने की। मेरा बाप बदमाश था, मैं बदमाश हूँ। हेलो फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें।